Students, today we'll discuss the topic that is the interhalogen compounds. And in this topic, we'll discuss first definition of interhalogen compound. Then we will discuss the example, then the types. After that, nomenclature that how can we name them. Then their geometry and shapes, in which we'll study ki unki particular geometry kya hai, hybridization kya, all these we have to study. Then how these are prepared. And in the last, we'll study about the properties of interhalogen compound. And in this category, we have to study the seven main properties. Number one, we'll study the polar nature. Second, reactivity. Third, regarding the hydrolysis. Then fluorination. Then their reaction with the metal halides. Or yahan particularly hum jo hai, aapke group 1 metal halides ke baare mein study karenge. Then the thermal stability and finally the conductivity. The main thing of the lecture are the very important is their geometry shapes. And their properties, that is hydrolysis. No doubt other part are also the important part, but as far as the main part is concerned, to do cheezon pe you have to focus. Number one, you have to focus on their geometry and shapes. Number two, hydrolysis. So I'll just start my lecture with the first one, ki what is the definition of interhalogen compounds. So as far as the name is concerned, interhalogen means these are the compound between the two halogens. So I'll write definition. These are the compounds between the two halogens. Clear? For example, if I'll give it to ICl3 or IF7, theek hai, just see this compound. This is formed between the iodine and chlorine. This compound is formed between the iodine and fluorine. Clear to all of you? So these are the two examples that we have discussed. To thoda sa agar main clearly kahun, ab aap do halogens ko agar combine karoge normally, then the compound form is said to be the interhalogen compound. So we have done the definition and this we have done the example. Now the next we will do the types. Types pe thoda aapko dhyan karna hai. Types is very important. So these are broadly classified into two main types. Two types mein hum inko classify karenge. Number one, neutral interhalogen compounds or interhalogens. These are also said to be interhalogens. I'll note down the here that these are also said to be the interhalogens. Okay, chale, now listen now. So first type is neutral interhalogens and the second type is ionic interhalogens. So as the ionic, just listen, interhalogens. So as the name indicate, these are the neutral interhalogen compounds, whereas these are the ionic. Or ionic may be, remember, they may be cationic interhalogens or they may be the anionic interhalogens. Clear? This we'll discuss one by one. So first I'll start with the example of neutral interhalogens. It doesn't have any charge, means these are the neutral. Theek hai? Toh isko agar hum further classify kare, then these are further classified into four main types. 1, 2, 3, and 4. So first is written as XX dash. Second is XX dash 3. Third is XX dash 5. And the last one is XX dash 7. How can you remember? Bilkul simple hai. Ki ye odd number mein kaam chal raha hai. 1, 3, 5 and 7. Secondly, we are having the different halogen. Toh pehle halogen ko hum X se denote karenge. Aur second jo aapka ek different halogen hai, that will be indicated by the X dash. If I'll give you the example, CLF here, this is CLF, then ICl, this is the example in the XX dash. Then in the XX dash 3, we are having the example CLF3, or I can say BRF3. In XX dash 5, we are having two examples, CLF5, clear to all of you? Then I can write IF5. Then in the category XX dash 7, we are having the example IF7. So see all the categories, in me kinhi par bhi koi bhi charge nahi hai, clear to all of you. Now we'll go to the ionic interhalogens, means they are having the charge, they may be the cationic or they may be anionic. You know, cationic means they will have the positive charge, while in case of anionic, they will have the, what I will say, negative charge. So positive charge ke jo examples hai, pehle inko main clear kar du, inko hum jo classify karenge, wo cationic anionic ki tarah nahi karenge, hum inko classify karenge just like humne neutral ko kiya. तो न्यूट्रल में एक चीज आपको ध्यान रखी थी कि जो हमारे ऑड नंबर में काम चला था, मींस 1, 3, 5 और 7, यहां पे काम चलेगा इवन नंबर में. इवन नंबर का मतलब इसमें जो पहली कैटेगरी होगी दैट इज XX-2. XX-1 आपका ये यहां था न्यूट्रल में. देन सेकंड कैटेगरी कम्स आउट टू बी XX-4 एंड थर्ड इज XX-6. सी आउट केयरफुली, नॉर्मली लर्निंग में कोई इशू नहीं है.
ऑड नंबर में अगर कॉम्बिनेशन है देन दीज आर द न्यूट्रल इंटर हलोजन्स, इवन नंबर में कॉम्बिनेशन है दीज आर द आयोनिक इंटर हलोजन्स. क्लियर टू ऑल ऑफ यू? न्यूट्रल इंटर हलोजन दे आर ऑफ द फोर मेन टाइप्स, आयनिक दे आर ऑफ थ्री मेन टाइप्स. एंड बी रिमेंबर, इसमें हर कैटेगरी में दे मे बी कैटायनिक दे मे बी एनायनिक. अगर इस कैटेगरी में पॉजिटिव चार्ज आएगा इसके ऊपर देन इट इज कैटायनिक, नेगेटिव आएगा देन विल सी इट एज एनायनिक. सो नाउ लेट अस सी सम एग्जांपल्स. तो यहां पर अगर हम एग्जांपल दे दैट इज आई Cl2 negative. See, it is negatively charged. Then IClI two positive. See carefully. So this is said to be the anionic and this is said to be the cationic. Similarly, in the category XX dash 4, we'll write IClI 4 negative. What I write? This one IClI 4 negative. One more example. I'll have ClF 4 positive. And in the category XX dash 6, we are having BrF6 negative. And in case of a positive, I'll give you the example that is IF6 positive. Clear to all of you? So this is regarding the, you can say, classification that we have done. You can say types or classification. So two main types we have done. Number one is neutral interhalogen. Second, we have discussed ionic interhalogens. Neutral, they are further classified into the four main types, and the ionic, these are classified into three main types. But be remember, we have to see out the charges, whether it is a positive charge or it is a negative charge. Jab hum agla jo article hai, nomenclature, let's discuss their nomenclature now. The next part. So regarding their nomenclature, they are named as hydrogen halides. बिल्कुल सिंपल है, आपको याद रखना है कि दीज आर नेम्ड एज हाइड्रोजन हेलाइट्स. तो हाइड्रोजन हेलाइट्स में सपोज आई विल गिव यू आई सी एल, सो इट विल बी रिटन एज आयोडीन क्लोराइड. वेरी इंपॉर्टेंट, इट इज रिटन एज आयोडीन क्लोराइड. इफ आई विल गिव यू सी एल एफ थ्री, देन इट इज रिटन एज क्लोरीन. वी आर हैविंग द थ्री फ्लोराइड आयन, सो इट विल बी क्लोरीन ट्राई फ्लोराइड. Then I'll give you one more example. If I'll say IF5, then it will be iodine pentafluoride. Iodine pentafluoride. Clear to all of you? One more example I'll give you. If I'll give you IF7, it is iodine heptafluoride. Clear? अब ये तो रहा रिगार्डिंग न्यूट्रल. अगर इन पे चार्जेस आ जाते हैं तो आपको ध्यान क्या रखना, पीछे आपको आयन लिखना है, ठीक है ना. फॉर एग्जाम्पल आई गिव यू, इफ आई सी यू आई सी एल टू नेगेटिव में आपको देता हूँ, सो इट विल बी नेम्ड एज आयोडीन डाई क्लोराइड आयन. व्हाट आई राइट? आयोडीन डाई क्लोराइड आयन. ये चीज़ आपको ध्यान रखनी, पीछे आपको ना जो नाम रखना है वो किसका नेम रखना है आपको, यू हैव टू रोट डाउन द आयन. सिमिलरली अगर बेटा मैं आपको देखता हूँ, आई विल गिव यू आई एफ सिक्स नेगेटिव मैंने आपको दिया, देन इट इज आयोडीन हेक्सा फ्लोराइड आयन. क्लियर टू ऑल ऑफ यू? अब इसके बाद थोड़ा सा आपको अब कैटायनिक में थोड़ा देखते हैं. अगर हमारे पास कैटायनिक कंपाउंड है, सो आई विल गिव यू द फर्स्ट वन आई सी एल टू पॉजिटिव. तो अगर इसी का नेगेटिव था तो व्हाट वी हैव डन, एनायन में हमने लिखा था वी हैव डन आयोडीन डाई क्लोराइड आयन, ठीक है. अब यहां पर हम क्या लिखेंगे देखिए, पहले वी विल राइट सेम. अब थोड़ी देर के लिए पॉजिटिव चार्ज को आप एस्केप कीजिए, हमने लिखना था आयोडीन डाई क्लोराइड, ठीक है, ये हमने लिखना था. और अगर हम यहाँ पे आयन लगा दें तो इसमें और इसमें क्या डिफरेंस रहेगा, तो डिफ्रेंशिएट करने के लिए, ठीक है, यहाँ पर थोड़ा सा चेंज क्या हुआ है, कैटायन में आपको क्या करना है, डाइक्लोरोनियम आयन. ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है, जो आपके कैटायन है उनकी एंडिंग कहाँ पर होगी, आई यू एम से होगी, ये आपको ध्यान रखना है. और जो नेगेटिव आयन है उनकी एंडिंग कहाँ पर होगी, आई डी ई से, जैसे आपका अमोनियम क्लोराइड होता है. इन दिस वे यू हैव टू नोट इट डाउन, ठीक है. सो आई सी एल टू पॉजिटिव इज आयोडीन डाइक्लोरो क्लोरोनियम आयन, और अगर ICl2 नेगेटिव है इट विल बी आयोडीन डाइक्लोराइड आयन. सो दिस इज रिगार्डिंग देयर नॉमनक्लेचर वी हैव डन. सो आफ्टर द नॉमनक्लेचर विल गो टू द ज्योमेट्री एंड द शेप्स. दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट आर्टिकल. सो बेटा अगर आपने यू हैव नॉट सीन द VSEPR थ्योरी लेक्चर या मेरा हाइब्रिडाइजेशन का लेक्चर है तो जस्ट गो एंड सी इट, बिकॉज दिस आर्टिकल पर्टिकुलरली ज्योमेट्री एंड शेप दिस इज नॉट पॉसिबल विदाउट द बेसिक नॉलेज ऑफ यू कैन से हाइब्रिडाइजेशन एंड VSEPR थ्योरी.
So I'll just discuss the next one, that is geometry and shapes. तो ज्योमेट्री एंड शेप्स में बेटा हम डिस्कस करेंगे. विल डिस्कस फर्स्ट न्यूट्रल इंटर हैलोजन्स, देन आई विल डिस्कस यू कैन से एनायनिक एंड कैटायनिक, बोथ वी विल डिस्कस एनायनिक इंटर हैलोजन्स एंड कैटायनिक इंटर हैलोजन्स. हम तीनों को डिस्कस करेंगे वन बाय वन. सो द फर्स्ट एग्जांपल दैट आई विल डिस्कस इज Cl(F3). इन दिस कंपाउंड द इलेक्ट्रॉन पेयर्स कम्स आउट टू बी, इफ आई कैलकुलेट, दीज आर फाइव इलेक्ट्रॉन पेयर्स. So in the five electron pairs, the geometry is trigonal bipyramidal. Now, how many bond pairs? Just clearly, since we are having the three fluorine atoms, surrounding atom आपके तीन fluorine है, so तीन bond आपके बनेंगे. Technically, we are having three bond pairs. So the lone pairs comes out to be five में से three minus कीजिए, two lone pair आपके आगे. So in the two lone pairs, जो आपकी shape आएगी, the shape comes out to be T shape. And T shape is like that A central atom, B surrounding atom, like that, and these are the two lone pairs. अब हमारा compound क्या है, Cl(F3). तो this is your Cl, this is your F, this is your F, this is your F. Now, अगर आपके electron pair 5 है तो hybridization all of you know, sp3 dehybridization. So this we have done the first compound. Now the second I'll discuss, If5. IF5. Now in IF5, electron pairs comes out to be six electron pairs. Six electron pair में जो hybridization जाएगी, that is sp3d2 hybridization. Geometry is octahedral. Now see the bond pairs. Since five surrounding fluorine atoms हैं, तो bond pair will be five. Now the lone pairs will be 6 - 5 = 1. So in the one lone pair, we are having the shape that is square pyramidal. And this square pyramidal is like that. This is the A, this is B, surrounding atom, all of you know, this is B, this is B, this is the one lone pair, this is B. So this shape is, you can say, square pyramidal. This one square, lower one pyramid. So यहाँ पर अब A को आप replace कीजिए I से, surrounding atom is your fluorine, this way. So this is your IF5, iodine pentafluoride. Clear to all of you, this shape is a square pyramidal like that. This is a square and this is pyramid. Okay, so this we have done the second example. Now we'll discuss the third example in this category, that is IF7. IF7 is iodine heptafluoride. So just see out the electron pair in this R. Seven electron pairs. So in the seven electron pair, the geometry is pentagonal bipyramidal. Now, अगर seven electron pairs है, then the hybridization is sp3d3. Now listen students, bond pair, there are seven surrounding atom, we can say seven fluorine atom. So what I say, there are seven bond pairs. Now the lone pairs will be 7 - 7, zero lone pairs. And you know that when the lone pair are zero, then the geometry and shape both are the same. So I'll say that here shape is also pentagonal bipyramidal. So first I'll draw the pentagonal bipyramidal shape. It will be like that, A, B, this one B here, this is slightly B this side, this is B, one this like, and one this. This shape is pentagonal bipyramidal like that, because this, if I'll join them, this seems to be a pentagon and one pyramid above and one pyramid below. So this shape is said to be the pentagonal bipyramidal. Now we have to draw a compound. So central atom aapko iodine hai, surrounding atom you can show like that, F. This will be F. So this is the shape, geometry, hybridization of iodine heptafluoride. Clear to all of you? So this we have discussed the neutral interhalogen. Now we'll shift to the ionic interhalogens. Clear? So next compound, that is fourth one.
In the fourth one, I'll discuss the first ICl2 negative. ICl2 negative. Clear to all of you? So here the electron pairs comes out to be 5 electron pairs. If the electron pairs are 5, all of you know the hybridization is sp3d and the geometry is trigonal bipyramidal. Now, how many bond pairs? Since we are having two surrounding chlorine atoms, so I'll say there are two bond pairs. Now, the lone pairs will be, I'll say 5 minus 2, 3 lone pairs. Or beta, 3 lone pairs mein jo aapki shape aayegi, that comes out to be linear. Linear like that, A, B, B, then 2 lone pair on the above side and 2 lone pair, little one below. ठीक है, अब हमें स्ट्रक्चर ड्रॉ करना है. तो स्ट्रक्चर में क्या ध्यान रखना है, जैसे आउट आयोडीन सेंट्रल एटम, देन सीएल, देन सीएल. अब ध्यान दीजिए, ये जो नेगेटिव चार्ज है सराउंडिंग एटम पे है, तो मैंने एक सीएल को नेगेटिव चार्ज कर दिया. अब ये सीएल नेगेटिव चार्ज हो गया, बहुत ध्यान देने वाली बात है. तो इस सीएल के अंदर जो आपके वैलेंस इलेक्ट्रॉन पहले 7 थे, एक एक्स्ट्रा होकर 8 इलेक्ट्रॉन कंप्लीट हो गए. जब 8 इलेक्ट्रॉन कंप्लीट हो गए, ठीक है ना, उसके बाद जो बॉन्ड बनेगा वो कोऑर्डिनेट बॉन्ड बनेगा. ठीक है, और इसमें इलेक्ट्रॉन किसके यूज होंगे, सीएल नेगेटिव के. तो ये जो कोऑर्डिनेट बॉन्ड है, इट इज टुवर्ड द सेंट्रल एटम. आयोडीन के केस को अगर मैं आपको बताऊं, आयोडीन में 7 वैलेंस इलेक्ट्रॉन थे, तो एक इलेक्ट्रॉन उस एक बॉन्ड क्लोरीन के साथ बना, इसका ऑक्टेट पूरा हो गया कंप्लीट. ठीक है ना, और इसका ऑक्टेट ऑलरेडी कंप्लीट है. तो यहां पर जो कोऑर्डिनेट बॉन्ड बनेगा वो सराउंडिंग एटम से सेंट्रल एटम की तरफ बनेगा. ये चीज आपको ध्यान देने वाली बात है, बहुत इंपॉर्टेंट चीज, यू हैव टू अंडरस्टैंड. ठीक है, अब आप कहोगे सर कि सर ये सेंट्रल एटम से सराउंडिंग की तरफ क्यों नहीं बन सकता. सेंट्रल से सराउंडिंग की तरफ तब जाता है जब सराउंडिंग एटम का ऑक्टेट कंप्लीट ना हो. बट सराउंडिंग एटम का ऑक्टेट कंप्लीट है, इसीलिए जो कोऑर्डिनेट बॉन्ड है वो सराउंडिंग एटम से किस डायरेक्शन में आएगा, टुवर्ड द सेंट्रल एटम. ये चीज आपको ध्यान रखनी है. ठीक है, तो यहां पर एक आपका नेगेटिव चार्ज. ठीक है, नेक्स्ट वी विल डिस्कस द फिफ्थ वन, दैट इज आई सी एल फोर निगेटिव. क्लियर, इन दिस द इलेक्ट्रॉन पेयर कम्स आउट टू बी 6 इलेक्ट्रॉन पेयर. इन द 6 इलेक्ट्रॉन पेयर द हाइब्रिडाइजेशन इज sp3d2, ज्योमेट्री इज ऑक्टाहेड्रल. Let's see the bond pairs. Since 4 surrounding atom, 4 fluorine, so 4 bond pairs. Now the lone pairs, 6 minus 4, 2 lone pairs. So 2 lone pair mein jo hamari shape aayegi, that is square planar. The shape is square planar. It will be like that. One A central atom, B surrounding atom, this way. This is the one lone pair, this is the second lone pair. Now we have to draw this one. So central atom aapka iodine hai. सराउंडिंग एटम आपके Cl, Cl, Cl और एक Cl आपका नेगेटिव चार्ज का है. तो वहां से आपको क्या शो करना है, कोऑर्डिनेट बॉन्ड टुवर्ड सेंट्रल एटम. इज दैट क्लियर टू ऑल ऑफ यू? सो दिस इज रिगार्डिंग द ज्योमेट्री एंड शेप ऑफ ICl4 नेगेटिव. नाउ विल शिफ्ट टू द कैटायनिक. दैट सिक्स कंपाउंड इज BrF2 पॉजिटिव. सो इन BrF2 पॉजिटिव द इलेक्ट्रॉन पेयर्स कम्स आउट टू बी 4 इलेक्ट्रॉन पेयर्स. In the 4 electron pairs, beta, we know that the hybridization is sp3, geometry tetrahedral. Now the bond pairs. Since beta, we are having the, you can say, 2 surrounding atom or 2 fluorine atoms, so we can say there are 2 bond pairs. Now the lone pairs are 4 minus 2, 2 lone pairs. So 2 lone pairs ke andar, we know that the shape is bent or V shape. And this is like that, A, B, B, these are 2 lone pairs. So just a central atom, bromine, surrounding atom, 1 fluorine and another one is F positive. तो ये जो आपका F positive surrounding atom है, यहाँ पर जो coordinate bond होगा toward the fluorine होगा, reason मैं बताता हूँ, क्योंकि अगर आप initially देखो तो F positive में आपके 6 valence electron है. I'll write 6 वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स, और इस ब्रोमीन का जो है ऑक्टेट कंप्लीट है आफ्टर फॉर्मिंग दिस कोवलेंट बॉन्ड. सो इट्स ऑक्टेट इज कंप्लीट आफ्टर फॉर्मिंग सिंगल कोवलेंट बॉन्ड
विद फ्लोरीन, फ्लोरीन के साथ सिंगल कोवलेंट बॉन्ड बनाने के बाद इसका ऑक्टेट कंप्लीट है। तो सेंट्रल एटम का ऑक्टेट कंप्लीट है, सराउंडिंग एटम को दो इलेक्ट्रॉन की रिक्वायरमेंट है, सो द बॉन्ड फॉर्म्ड इज कोऑर्डिनेट बॉन्ड। क्लियर? चलिए, सो दिस वी हैव डिस्कस नंबर 6 बी आर एफ टू पॉजिटिव। नाउ एट नंबर 7 वी आर हैविंग सी एल एफ फोर पॉजिटिव, सी एल एफ फोर पॉजिटिव। नाउ इन दिस कैटेगरी द इलेक्ट्रॉन पेयर्स आर 5, सो 5 इलेक्ट्रॉन पेयर्स, तो बेटा हाइब्रिडाइजेशन इज sp3d, ज्योमेट्री आई विल राइट ट्राइगनल बाईपिरामिडल। नाउ सी द स्टूडेंट्स बॉन्ड पेयर्स, 4 फ्लोरीन एटम्स हैं, सो 4 बॉन्ड पेयर्स। नाउ द लोन पेयर 5 - 4, देर इज वन लोन पेयर, एंड इन द वन लोन पेयर द शेप इज सी सॉ, सी सॉ शेप इज लाइक दैट। ए बी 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 एंड वन लोन पेयर हेयर, सो दिस इज द सी सॉ शेप। सो जस्ट सिंपली रिप्लेस, क्लोरीन सेंट्रल एटम है, सराउंडिंग एटम दिस इज फ्लोरीन, फ्लोरीन फ्लोरीन, मेक अ वन फ्लोरीन एज पॉजिटिव एंड मेक अ कोऑर्डिनेट बॉन्ड। ओके, सो दिस इज द 7th कंपाउंड वी हैव स्टडीड। नाउ द लास्ट कंपाउंड इन दिस कैटेगरी दैट इज नंबर 8 IF6 पॉजिटिव। नाउ इन IF6 पॉजिटिव वी आर हैविंग द इलेक्ट्रॉन पेयर 6, 6 इलेक्ट्रॉन पेयर मीन्स हाइब्रिडाइजेशन इज sp3d2, ज्योमेट्री आई से ऑक्टाहेड्रल। नाउ द बॉन्ड पेयर्स, सो 6 फ्लोरीन एटम है, सो 6 बॉन्ड पेयर्स। क्लियर टू ऑल ऑफ यू? सो यहां पर जो लोन पेयर आएंगे बेटा, लोन पेयर आपके 0 हैं, सो वी नो दैट इन केस ऑफ 0 लोन पेयर, तो जो आपकी ज्योमेट्री एंड शेप बोथ कम्स आउट टू बी द सेम, सो आई विल से दैट द शेप इज ऑल्सो ऑक्टाहेड्रल, इट विल बी लाइक दैट। ए बी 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 एंड बी, दिस इज ऑक्टाहेड्रल। नाउ रिप्लेस, दिस इज आयोडीन, एफ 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 एफ, एंड मेक वन एफ पॉजिटिव, और जो एफ पॉजिटिव होगा वहां पे जो बॉन्ड बनेगा दैट इज अ कोऑर्डिनेट बॉन्ड। सो दिस वी हैव डन द यू कैन से ज्योमेट्री एंड शेप्स ऑफ इंटर हैलोजन्स। नाउ विल शिफ्ट टू द नेक्स्ट वन, दैट इज द प्रिपरेशन ऑफ इंटर हैलोजन्स, कि हाउ कैन वी प्रिपेयर देम। प्रिपरेशन ऑफ इंटर हैलोजन्स, सो प्रिपरेशन के लिए बेटा नॉर्मली वी आर हैविंग 2 मेथड्स, फर्स्ट मेथड इज सिंपली बाय द कॉम्बिनेशन ऑफ 2 हैलोजन्स, आपको दोनों हैलोजन को कंबाइन करना है, और यू कैन से बाय द रिएक्शन बिटवीन टू हैलोजन्स, एंड सेकेंड मेथड इज कॉम्बिनेशन ऑफ इंटर हैलोजन एंड हैलोजन, मीन्स आपको एक हैलोजन और इंटर हैलोजन को आपस में कंबाइन करना है, और यू कैन से बाई रिएक्शन बिटवीन इंटर हैलोजन एंड हैलोजन्स। सो जस्ट सी आउट द प्रोसेस, सो इफ आई विल गिव यू Cl2 + F2, सी द क्वांटिटी, बिल्कुल इक्वल क्वांटिटी है, सो आई विल गेट ClF। क्लियर? इफ आई विल टेक द नेक्स्ट वन Cl2 + 3F2, Cl2 + 3F2, अब देखिए रेशियो क्या है, 3 टाइम्स है, सो आई विल गेट ClF3, व्हाट आई गेट ClF3। सिमिलरली इफ आई विल टेक I2 + 5F2, अब रेशियो क्या है, 1:5, सो आई विल गेट IF5, क्या मिलेगा बेटा मेरे को IF5। क्लियर टू ऑल ऑफ यू?
टू मॉलिक्यूल्स। तो पहला वे आपने देखा कि जो आपको कंपाउंड बनाना है उसके अकॉर्डिंगली आपको रेशियो लेके चलनी है। 1:1 में यू विल गेट दिस वन, 1:3 में यू विल गेट दिस वन, 1:5 में यू विल गेट दिस वन। सिमिलरली 1:7 भी हम बना सकते हैं, नॉट एन इशू। जस्ट सी आउट, I2+7F2 इफ आई विल टेक, देन इट विल बी IF7। सो फर्स्ट मेथड इज दिस। सेकेंड मेथड क्या है कि यू विल टेक अ इंटर हलोजन, ठीक है, और उस पर एक दूसरा हलोजन अगर आप ऐड करो। सो इफ आई टेक IF5+F2 अगर मैं इस पर ऐड करूँ नॉर्मली बाई कॉम्बिनेशन आई विल गेट IF7। इन दिस IF5 इज द यू कैन से इंटर हलोजन और ये आपका हलोजन है। सो वील सी वन मोर एग्जाम्पल, ClF3+F2। ClF3 में अगर आप F2 करोगे कंबाइन, सो यू विल गेट ClF5। सो इन द सेकेंड मेथड यू हैव टेकन अ इंटर हलोजन और उस पर आपने रिएक्शन किसकी करी है या कॉम्बिनेशन किसका किया है, हलोजन का। हेयर वी हैव टेकन द टू हलोजन एटम और यहाँ आपको रेशियो को पर्टिकुलरली ध्यान रखना है किस रेशियो में आप कंबाइन कर रहे हो। सो स्टूडेंट दिस वी हैव कंप्लीटेड द प्रेपरेशन। नाउ विल शिफ्ट टू द लास्ट, दैट इज द प्रॉपर्टीज ऑफ इंटर हलोजन। लेट सी वन बाय वन। Properties of interhalogens. So in this category, first we will discuss the polar nature. So if I'll give you the example of ICL, अगर हम example लेके चलें या कोई भी interhalogen आप example लेके चलो, so वहां पर क्या होगा बेटा, there is a this one, अगर ICL में आप लेके चलो, so यहां पर delta negative और ये आपका delta पॉजिटिव। सो दिस बॉन्ड इज अ पोलर कोवेलेंट बॉन्ड। तो जितने भी आपके इंटर हैलोजन कंपाउंड हैं दे विल हैव द पोलर कोवेलेंट बॉन्ड ड्यू टू विच देयर नेचर इज सेट टू बी द पोलर नेचर। सो इफ दे विल से व्हाट इज द रीजन फॉर द पोलर नेचर इज ड्यू टू द प्रेजेंस ऑफ पोलर कोवेलेंट बॉन्ड। नाउ द सेकेंड टर्म इज प्रॉपर्टी रिएक्टिविटी। इफ रिएक्टिविटी में डिस्कस करें तो रिएक्टिविटी में आपको जो बेसिक डिस्कस करना है दैट इज इंटर हैलोजन्स आर मोर रिएक्टिव देन हैलोजन्स, दैट वी हैव टू डिस्कस। व्हाट डज इट मीन इफ आई विल से दैट ICl2 और ICl से काम करते हैं, ICl इज मोर रिएक्टिव देन Cl2, वी हैव टू स्टडी दिस टाइप ऑफ। So, यहां पर ICl अगर आप लेके चलेंगे तो इस बॉन्ड की जो नेचर है, दिस बॉन्ड इज पोलर, दिस इज डेल्टा नेगेटिव डेल्टा पॉजिटिव। और पोलर बॉन्ड हमेशा क्या होता है, पोलर बॉन्ड इज अ वीक बॉन्ड, दिस इज अ पोलर कोवेलेंट बॉन्ड। और अगर आप हैलोजन की बात करें, ClCl की बात करें, यहां पर कोई भी चार्जेस नहीं होंगे, दिस इज अ नॉन पोलर बॉन्ड। तो द नॉन पोलर बॉन्ड इज अ स्ट्रॉन्ग बॉन्ड। सो क्लियरली इंडिकेटेड है कि जितने भी आपके इंटर हैलोजन है उनमें पोलर बॉन्ड होते हैं, पोलर कोवेलेंट बॉन्ड, और पोलर कोवेलेंट बॉन्ड वीक बॉन्ड होते हैं, वीक बॉन्ड होंगे सो दे कैन बी ब्रोकन ईजिली एंड हैंस द इंटर हैलोजन्स आर मोर रिएक्टिव देन द हैलोजन। सो वन वर्ड में इफ आई डिफाइन इट सिंपली सेज दैट इंटर हैलोजन्स आर मोर रिएक्टिव देन द हैलोजन्स ड्यू टू द प्रेजेंस ऑफ पोलर कोवेलेंट बॉन्ड। सो दिस वी हैड डिस्कस द प्रॉपर्टी नंबर वन पोलर नेचर, देन प्रॉपर्टी नंबर टू वी हैव डिस्कस द रिएक्टिविटी। क्लियर टू ऑल ऑफ यू? नाउ द थर्ड वी हैव टू स्टडी, दैट इज द हाइड्रोलिसिस, वेरी इंपॉर्टेंट। थर्ड प्रॉपर्टी इज हाइड्रोलिसिस। सो हाइड्रोलिसिस में बेसिकली आपको थोड़ा अंडरस्टैंडिंग काफी बढ़ानी होगी। हमारी जो इंटर हैलोजन है XX-XX-3 ऑड नंबर में है तो लर्निंग में इशू नहीं होना चाहिए। XX-5, XX-7 प्लस वाटर। तो सबसे पहले क्या बनेगा, जस्ट सी आउट केयरफुली, जहां पर इन दोनों में से जो आपका छोटा हैलोजन होगा वो कंबाइन करेगा किसके साथ, इट कंबाइन विद हाइड्रोजन, आई विल गेट HX हाइड्रोजन हैलाइड। डायरेक्टली मैं यहां क्या लिख रहा हूं, आई विल राइट हाइड्रोजन हैलाइड। सिंपल हम लिखते हैं HX की अगर बात करें, ये चीज HX सब में ये बनेगा। एंड बी क्लियर, यहां पर इट इज फॉर्म्ड विद
स्मॉलर हलोजन, दोनों में से जो हलोजन आपकी छोटी होगी वो हलोजन यहाँ जुड़ेगी। क्लियर टू ऑल ऑफ यू? तो ये चीज़ बेटा आपको बहुत अच्छी तरह से क्लियर होना चाहिए, ठीक है। चलिए अब इसके बाद बात करते हैं कंपाउंड जो बचा हुआ, अब इसमें जो आपका सेकेंडरी प्रोडक्ट आएगा, ठीक है। अब इस चीज़ को ऐसे मत डिनोट करना कि मैंने एक्स ले लिया तो आप यहाँ पे एक्स लेंगे। यहाँ पे क्लियर इंडिकेट कर रहा हूँ कि ये जो एक्स मैं यहाँ पे ले रहा हूँ, इट इज द स्मॉलर हलोजन अमंग एक्स एंड एक्स डैश, ठीक है। उसमें से जो स्मॉलर हलोजन है वो मैंने लिया है, ठीक है। तो इस चीज़ को बिल्कुल ध्यान रखना है, दिस इज अ जनरल रिप्रेजेंटेशन ऑफ इंटर हलोजन। फिर यहाँ एच एक्स बना है, अब ये एच एक्स में इस वाले एक्स का कोई इशू नहीं है। ये एक्स क्या है, इस एक्स और इस एक्स डैश में से जो आपका छोटा हलोजन है। आफ्टर दैट जो हलोजन बचा, देन आई विल गेट ऑक्सो एसिड। सेकेंड प्रोडक्ट क्या है मेरा, आई विल गेट ऑक्सो एसिड विद बिगर हलोजन, बड़े हलोजन के साथ ऑक्सो एसिड। तो ध्यान रखिए एक्स एक्स डैश में जो बनेगा, दैट इज आई विल गेट एच ओ एक्स, ठीक है। क्या बनेगा, एच ओ एक्स, जिसको हम एच एक्स ओ भी लिख सकते हैं। देन आई विल गेट एच ओ एक्स ओ और एच एक्स ओ टू, देन नेक्स्ट एच ओ एक्स ओ टू और एच एक्स ओ थ्री, देन एच ओ एक्स ओ थ्री और एच एक्स ओ फोर, ठीक है। अब यहां पर ये जो x है आपका, बी क्लियर, अब ये जो x है इट इज द बिगर हलोजन, ये आपका बड़ा हलोजन है, किसमें से, x और x डैश में से। बी क्लियर इस चीज को? तो अगर आप x x डैश लोगे तो यू विल गेट द फर्स्ट, दैट इज योर ऑक्सो एसिड एच एक्स ओ या एच ओ एक्स। अगर आप x डैश थ्री लोगे, x x डैश थ्री, देन यू विल गेट एच एक्स ओ टू। अगर आप x x डैश फाइव लोगे, यू विल गेट एच एक्स ओ थ्री। x x डैश सेवन लोगे, देन यू विल गेट एच एक्स ओ फोर। ध्यान रखना है, इधर जो आपका x है ये छोटा हलोजन है, यहाँ पर जो x है ये आपका बड़ा हलोजन है। नाउ विल डिस्कस सम कंपाउंड, जस्ट सी आउट, हाइड्रोलिसिस स्टडी करते हैं। सो फर्स्ट हम हाइड्रोलिसिस करेंगे आई सी एल की, विल डू द हाइड्रोलिसिस ऑफ आई सी एल, इस कैटेगरी का है, प्लस वाटर। बहुत सिंपल रिएक्शन है। अब ये देखिए आयोडीन और क्लोरीन में से जो छोटा है वो कौन है, विच वन इज द स्मॉलर। तो साइज आपको पता होना चाहिए, यू मस्ट नो फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन और आयोडीन। तो क्लोरीन आपका छोटा हलोजन है, इट इज स्मॉल एंड इट इज बिगर, ठीक है। तो स्मॉल किसके साथ जुड़ेगा आपका, एच के साथ, यू विल गेट एच सी एल। और ये आई किसके साथ, ऑक्सो एसिड बनाएगा, क्या फॉर्मूला हुआ, एच ओ आई। ये फॉर्मूला जरूर ध्यान रखना है आपको, ठीक है ना, एच ओ आई। चलिए अब नाउ सेकेंड वी विल टेक सेकेंड एग्जाम्पल, इट इज बी आर एफ फाइव हमने ले लिया, प्लस वाटर। चलिए इसको देखिए, अब ब्रोमीन और फ्लोरीन में से, ब्रोमीन और फ्लोरीन में से फ्लोरीन आपका स्मॉल है और ब्रोमीन आपका बिग एटम है। तो जो स्मॉलर एटम है वो किसके साथ जुड़ेगा, हाइड्रोजन के साथ, आई विल गेट एच एफ, फर्स्ट थिंग। अब यहां से मेरे को क्या मिलेगा, ऑक्सो एसिड कौन बनाएगा, ऑक्सो एसिड ब्रोमीन, ब्रोमीन बनाएगा ऑक्सो एसिड। और पेंटा फ्लोराइड के केस में कौन सा बनता है, एच एक्स ओ थ्री, मीन्स आई विल गेट एच बी आर ओ थ्री। क्लियर? सो नाउ वील डिस्कस द नेक्स्ट एग्जाम्पल, इफ वी हैव टू डू द हाइड्रोलिसिस ऑफ आई सी एल थ्री। चलिए आई सी एल थ्री प्लस वाटर का हाइड्रोलिसिस हमें करना है। तो आई सी एल थ्री में क्लोरीन जो है वो आपका स्मॉलर हलोजन है, आयोडीन जो है वो आपका बिगर हलोजन है। तो स्मॉलर हलोजन हाइड्रोजन से जुड़कर क्या बनाएगा, एच सी एल, प्लस ये जो बिगर हलोजन है ये बनाएगा ऑक्सो एसिड। और ट्राई हेलाइड में ऑक्सो एसिड बनता है एच एक्स ओ टू, मीन्स आई गेट एच आई ओ टू। इज दैट क्लियर टू ऑल ऑफ यू? चलिए सो वन मोर एग्जाम्पल आई डिस्कस, आई एफ सेवन। आई एफ सेवन का अगर हम हाइड्रोलिसिस करें तो बेटा फ्लोरीन स्मॉलर हलोजन है, ये हाइड्रोजन से जुड़ेगा, आयोडीन बिगर हलोजन है, ये क्या बनाएगा, ऑक्सो एसिड। तो पहले ये क्या बन जाएगा आपका, एच एफ प्लस। अब आई एफ सेवन के केस में एक्स एक्स डैश में जो ऑक्सो एसिड बनेगा वो एच एक्स ओ फोर बनेगा। और कौन बनाएगा यहाँ पे, विच फॉर्म द ऑक्सो एसिड, दिस वन आयोडीन। सो आई विल गेट एच आई ओ
5, ये चीज़ आपको बहुत अच्छी तरह से क्लियर होनी चाहिए, ठीक है। सो यहाँ पर लर्निंग इज नॉट द बिगर इशू, आपको सीक्वेंस ध्यान रखना है कि 1, 3, 5, 7, तो ऑक्सो एसिड HXO, HXO2, HXO3 एंड HXO4, ठीक है ना। और यहाँ पर स्मॉलर हलोजन किससे कंबाइन करेगा, हाइड्रोजन से, और बड़ा हलोजन क्या बनाएगा आपका, ऑक्सो एसिड। सो दिस वी हैड डिस्कस द यू कैन से हाइड्रोलिसिस, आफ्टर हाइड्रोलिसिस वी विल डिस्कस फ्लोरिनेशन नेक्स्ट। फ्लोरिनेशन, और आई विल से दैट दीज इंटर हलोजन दे विल एक्ट एज फ्लोरिनेटिंग एजेंट्स, ये फ्लोरिनेटिंग एजेंट्स की तरह काम करते हैं, ठीक है। सो फर्स्ट रिएक्शन से स्टार्ट करते हैं, Cl(F) प्लस W इज टंगस्टन, ठीक है। तो ये इस टंगस्टन को क्या प्रोवाइड करेंगे, दे गिव द फ्लोरीन टू द टंगस्टन, क्योंकि ये फ्लोरिनेटिंग एजेंट है, ठीक है। तो टंगस्टन बनाएगा Wf6, रिमेंबर इट्स वैलेंस इज 6, प्लस क्या निकलेगा आपका, Cl2 विल बी रिलीज्ड। सिमिलरली इफ आई टेक अनदर कंपाउंड, इफ आई टेक Cl(F) प्लस सेलिनियम हमने लिया बेटा, अब वही है, ये फ्लोरीन किसको जाएगा, सेलिनियम को जाएगा, सेलिनियम की वैलेंसी 4 होती है, सो आई विल गेट SeF4 विद द रिलीज ऑफ क्लोरीन। नेक्स्ट एग्जांपल, इफ आई टेक Cl(F3) प्लस MgO, Cl(F3) प्लस MgO, अब यहां पे हमें वर्कआउट करना है। सो यहां पर देखिए, ये जो फ्लोरीन है ये डोनेट यहां से फ्लोरीन प्रोवाइड करेगा, और फ्लोरीन जो है बीइंग नॉन मेटल है तो किससे जुड़ेगा, मेटल से, आई विल गेट MgF2। फिर से देखिए, दीज इंटर हलोजन दे विल एक्ट एज फ्लोरिनेटिंग एजेंट्स, तो ये फ्लोरीन कंपाउंड फ्लोरीन प्रोवाइड करेगा MgO को, तो फ्लोरीन नॉन मेटल है, किससे कंबाइन करेगा, मेटल से, आई विल गेट MgF2 विद द रिलीज ऑफ क्या क्या बचा आपका, क्लोरीन एंड ऑक्सीजन, Cl2 प्लस O2। नेक्स्ट इफ आई टेक Cl(F3) प्लस AgCl, अगेन द सेम थिंग, ये फ्लोरीन सिल्वर से कंबाइन करके आई विल गेट AgF सिल्वर फ्लोराइड विद द रिलीज ऑफ। अब यहां पे थोड़ा सा आपको ध्यान देना है, इन सम ऑफ द केसेस ये जो आपका, अब ये Cl, ये Cl, ठीक है। अब यहां पर और इस प्रीवियस रिएक्शन में क्या डिफरेंस था, कि यहां पर बेटा आपके दो अलग अलग एलिमेंट्स थे, क्लोरीन और ऑक्सीजन, तो ये अलग अलग रिलीज हो गए एज अ गैसेस, बट यहां पर मेरे पास एक ही एलिमेंट है और वो क्या है, क्लोरीन। सो ये क्लोरीन जो है इट अगेन कंबाइंड विद फ्लोरीन टू फॉर्म अ लोअर इंटर हलोजन, क्या बनाएगा, ये एक लोअर इंटर हलोजन बनाएगा Cl(F)। दोनों में डिफरेंस देखिए, मेरे पास क्लियर कट क्लोरीन और ऑक्सीजन बचा, तो दे विल रिलीज एज द ऑक्सीजन गैसेस, यहां पे सिर्फ क्लोरीन बचा, तो ये क्लोरीन क्या करेगा, दोबारा फ्लोरीन से कंबाइन करेगा एंड इट विल फॉर्म अ स्मॉलर इंटर हलोजन। तो ये थोड़ा सा पॉइंट जो है वो आपको ध्यान रखना है, ठीक है। नाउ वी विल डिस्कस वन मोर केस, Br(F3) प्लस UO2, Br(F3) प्लस UO2, U फॉर यूरेनियम। अब देखिए फिर से वही, इन दोनों को माइंड में कंसिडर कीजिए, इनके अकॉर्डिंग एक्सप्लेनेशन होगी। तो फ्लोरीन जुड़ेगा यूरेनियम से, ये तो क्लियर कट हो गया, आई विल गेट UF4। अब सिंपल लॉजिक, क्या ये ब्रोमीन फ्लोरीन से जुड़कर स्मॉलर इंटरहलोजन बनाएगा या नहीं बनाएगा, तो केस देखना है आपको। आपके पास इस टाइम एक एलिमेंट ऑक्सीजन है और एक एलिमेंट फ्लोरीन है, दो अलग अलग एलिमेंट्स है, इट मींस कि दीज बोथ आर रिलीज्ड, Br2 एंड O2, ठीक है। तो ये आपकी रिएक्शन बिल्कुल इसके जैसी हो गई। तो थोड़ा सा आपको ध्यान रखना है कि अगर एक ही एलिमेंट आपका बचेगा तो वो दोबारा से इंटरहलोजन बनाएगा एंड दैट विल बी द स्मॉलर इंटरहलोजन, क्लियर। सो स्टूडेंट, दिस वी हैड कंप्लीटेड द फोर्थ वन, फ्लोरिनेशन, एंड हेयर वी नो दैट द इंटरहलोजन दे विल एक्ट एज फ्लोरिनेटिंग एजेंट्स। नाउ एट नंबर 5 वी आर हैविंग द रिएक्शन विद मेटल हैलाइड्स, पर्टिकुलरली अगर लिखें रिएक्शन विद अल्कली मेटल हैलाइड्स। सो जस्ट सी द एग्जाम्पल, सो इन दिस कैटेगरी फर्स्ट आई विल डू ICl प्लस KCl। नाउ व्हाट हैपन, सिंपल
ये क्लोरीन इससे कंबाइन करेगा, आई विल गेट ICl2 नेगेटिव दिस वे एंड दिस इज K पॉजिटिव, K पॉजिटिव ICl2 नेगेटिव. सिमिलरली इफ आई गिव यू ICl3 प्लस KCl, सेम केस. यहाँ पर बेटा ध्यान रखिए K पॉजिटिव Cl नेगेटिव, तो Cl नेगेटिव यहाँ जाएगा तो नेगेटिव चार्ज आएगा. सिमिलरली हेयर ये Cl नेगेटिव, K पॉजिटिव Cl नेगेटिव ये यहाँ जाएगा, देन यू नो ICl4 नेगेटिव. इंट्राहलोजन कंपाउंड है, बेसिकली एनायन है, पीछे क्या बचेगा आपका K पॉजिटिव. सिमिलरली IF5 प्लस CsF, सीजियम फ्लोराइड पॉजिटिव नेगेटिव, ये फ्लोराइड यहाँ पे आएगा, आई विल गेट IF6 नेगेटिव और यहाँ पर बेटा सीजियम पॉजिटिव. क्लियर टू ऑल ऑफ यू? सो दिस वन मोर विल डिस्कस. चलिए वी आर हैविंग IF7 प्लस सीजियम फ्लोराइड, सो वी नो दिस इज पॉजिटिव दिस इज नेगेटिव, तो ये यहाँ पे जाएगा, आई विल गेट IF8 नेगेटिव और यहाँ पर आपका सीजियम पॉजिटिव. क्लियर टू ऑल ऑफ यू? सो दिस वी हैड डिस्कस्ड कि रिएक्शन विद मेटल हैलाइड क्या, तो बिल्कुल सिंपल है, ये जो आपके नेगेटिव आयंस हैं ऑल आर यू नो इंट्राहलोजन एनायंस. नेक्स्ट दैट इज द सिक्स्थ प्रॉपर्टी, दैट इज थर्मल स्टेबिलिटी ऑफ इंटरहैलोजन्स. सो स्टूडेंट दिस थर्मल स्टेबिलिटी इज डायरेक्टली प्रपोर्शनल टू द इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस बिटवीन द टू हैलोजन्स. क्लियर? इफ द इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस बिटवीन टू हैलोजन्स इंक्रीजेस, देन द स्ट्रेंथ ऑफ द बॉन्ड increases and hence we can say that the thermal stability also increases. So regarding the electronegative difference you must know ki down the group fluorine, chlorine, bromine and iodine jo electronegativity hai wo decrease karti hai, ye aapko dhyan rakhna hai. So agar hum discuss kare regarding IF और ICl के बारे में डिस्कस करें, ठीक है? सो IF और ICl में IF has मोर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस एंड ICl has लेस इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस. क्लियर? ये कैसे पता चलेगा? देखो गैप कितना है, आयोडीन अगर आप इनको ऐसे लिखें फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन और आयोडीन, तो ये ICl यानी इन दोनों के बीच में कंपाउंड है और IF इन दोनों के बीच में कंपाउंड है, तो अपने आप देखो बेटा इस केस में क्या होगा, जो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का डिफरेंस होगा वो ज्यादा होगा. राइट? इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस विल बी मोर एंड इन दिस केस द इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस विल बी लेस. तो यहां पर आपको इलेक्ट्रोनेगेटिविटी वैल्यूज को लर्न करने की जरूरत नहीं है, नो नीड, आप इससे भी डायरेक्टली फाइंड आउट कर सकते हो, ठीक है ना, बाय सीइंग द दिस कि जिसका इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस ज्यादा होगा वो बॉन्ड स्ट्रांग होगा और उसकी जो थर्मल स्टेबिलिटी है दैट विल बी मोर. सो दिस इज रिगार्डिंग द सिक्स्थ प्रॉपर्टी. नाउ विल डिस्कस द लास्ट वन, दैट इज द कंडक्टिविटी इन इंटर हैलोजन कंपाउंड्स. कंडक्टिविटी इन इंट्राहलोजन कंपाउंड. सो रिगार्डिंग द कंडक्टिविटी, जो इंट्राहलोजन कंपाउंड्स हैं दे अंडरगो पार्शियल आयोनाइजेशन. ड्यू टू पार्शियल आयोनाइजेशन दे शो द कंडक्टेंस. क्लियर? सो आई विल गिव यू सम एग्जांपल. इफ आई विल डिस्कस अबाउट ICl, अगर हम ICl को लेके चलें, टू मॉलिक्यूल्स वी हैव टू टेक, सो आई विल गेट ICl2 नेगेटिव प्लस दिस वन इज I पॉजिटिव. सो यहाँ पर आई विल गेट अ केटाइन एंड दिस इज एनायन एंड दिस इज ऑल ऑफ यू नो कि ये आपका इंटर हैलोजन एनायन है, दिस इज योर इंटर हैलोजन एनायन. तो जो हमारे दैट आई गिव यू इंटर हैलोजन कंपाउंड्स हैं, सम ऑफ द इंटर हैलोजन कंपाउंड्स ऑन पार्शियल आयोनाइजेशन
फ्रॉम इंटर हलोजन एनायंस, ठीक है, साथ में कैटायन भी बनेगा, दैट इज अ नॉर्मल कैटायन. सो टू दिस कैटायन एंड एनायन जो कंडक्टिविटी होगी दैट विल बी शोन. एक एग्जाम्पल और देते हैं, आई गिव यू द नेक्स्ट एग्जाम्पल. इफ आई टेक ट्वाइस ICl3, सो दिस कंपाउंड ऑन पार्शियल आयनाइजेशन गिव ICl2 पॉजिटिव प्लस ICl4 निगेटिव. सो यहां पर मुझको दो अपने इंटर हलोजन आयंस मिले, ठीक है. दिस इज आई विल गेट इंटर हलोजन एनायन एंड दिस आई विल गेट इंटर हलोजन कैटायन. सो ड्यू टू दिस इंटर हलोजन कैटायन एनायन या सिंपल कैटायन, ठीक है, बेसिकली ये जो कंपाउंड्स हैं दे विल शो द कंडक्टेंस. सो स्टूडेंट दिस वी हैव कंप्लीटेड द लेक्चर ऑफ इंटर हलोजन कंपाउंड जिसमें हमने डिस्कस किया डेफिनेशन, एग्जाम्पल, टाइप्स, nomenclature, geometrical shapes, preparation and these properties. No doubt everything is important, but as far as most important thing is considered, to beta geometry and shapes are more considered, clear, more you can say important. Then out of these polarity, jo main sabse important polarity, that important property hai, that is the hydrolysis. So student, this is all about the topic interhalogens. That's all.